हेलो फ्रेंड, नमस्कार। आज हम बात करने वाले हैं लंग्स साउंड्स के बारे में, यानी कि जो फेफड़े हैं आपकी, फेफड़ों में किस तरह से आवाज़ आप सुनेंगे और किस तरह से आपको आवाज़ को डिफ़ाइन करना है कि कौन सी बीमारी में किस तरह की आवाज़ आती है। सबसे पहले हम जान लेते हैं कि चेस्ट एक्सरे या लंग्स होते क्या हैं या कहाँ पर होते हैं। देखिए, ये जो आप इस एरिया को देख रहे हैं, ये आपका एक्स्ट्रा थोरेसिक केज है। इसके अंदर लंग्स होते हैं, ठीक है। इसके अंदर लंग्स होते हैं, इस एरिया में लंग्स होते हैं, इधर भी लंग्स होते हैं। और हार्ट का यहाँ हार्ट आपका इस एरिया में हार्ट आपका होता है, ठीक है। अब हम बात करें, देखिए यहाँ पर ये जनरली एनाटमी है थोरेसिक की, बट आप इसको इसमें ज़्यादा जानने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप मेडिको हैं तो हो सकता है ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगा, तो मैं आपको बता देता हूँ। जैसे यहाँ पर इंटरथोरेसिक आर्टरीज आप देख रहे हैं, ओके। ये आपका एंटीरियर इंटरकोस्टल और एंटीरियर कुटेनियस, पोस्टीरियर इंटरकोस्टल, ठीक है। तो ये आपका आर्टरीज वेंस वगैरह हैं। इसमें कुछ आपको समझ में आएगा नहीं अगर नॉन मेडिको हैं आप। चलिए हम सीधी बात करते हैं साउंड्स के बारे में, ओके। सबसे पहले हम एक चेस्ट एक्सरे देखते हैं। चेस्ट एक्सरे में आपको शो होगा यहाँ पर। सबसे चेस्ट एक्सरे में क्या देखना रहता है, सबसे पहले आपको बॉर्डर्स देखने हैं, और उसके बाद में आपको रिब्स देखनी है कि रिब्स में कोई फ्रैक्चर तो नहीं है। देखिए ये क्लियर रिब्स दिख रही हैं, ठीक है। अब आपको देखना है कि जो ट्रैकिया है आपका वो शिफ्टेड तो नहीं है, दूसरी जगह पर शिफ्ट नहीं है। इसमें थोड़ा सा आप क्लियर नहीं हो रहा है। अब हम अगर बात करें, जूम कर लेते हैं, अगर हम बात करते हैं हार्ट के बारे में, तो हार्ट हमें देखना है, हार्ट की शेप ये आ रही है, ठीक है। अब यहाँ पर एबनॉर्मल क्या है, सीपी एंगल्स आपके थोड़े थोड़े क्लियर ही हैं, ज़्यादा सीपी एंगल्स में कुछ है नहीं है। अगर हम देखें तो इसमें एबनॉर्मिटी क्या है, यहाँ पर देखिए कंसोलिडेशन, यहाँ पर जो लंग्स हैं उसके जो एल्वोलर है, एल्वोलर्स जो होते हैं, स्पेसेस होते हैं, वहाँ पर इसमें फ्लूइड एक्युमुलेशन हो रहा है, ओके फ्रेंड्स। तो अब हम बात करते हैं कि लंग्स साउंड्स हमें कैसे सुनने हैं और किस तरीके से आप किस डिसीज़ में लंग्स साउंड्स आएंगे। देखिए, अगर कंसोलिडेशन किसी पेशेंट को है, एटलेक्टेसिस जो होता है, तो उसमें आपको जो आवाज़ आएगी, वॉइस जो आएगी, वो ब्रोंकोफोनी वॉइस, विस्पर्ड या इस तरह की आवाज़ आएगी। और क्रैकल्स साउंड्स आपको सुनने को मिलेंगे। देखिए एक छोटा सा ऑडियो मैं आपको यहाँ रिप्रेजेंट कर रहा हूँ, सुनिए क्रैकल्स साउंड किस तरह का होता है। ठीक है फ्रेंड्स, ये था क्रैकल्स साउंड्स। अब हम बात करते हैं कि अगर पेशेंट को अस्थमा है, अस्थमा में किस तरह की आवाज़ आपको स्टेथोस्कोप से सुनाई देगी। तो देखिए यहाँ पर जो वॉइसेस नॉर्मल रहती हैं, लेकिन आपको व्हीजिंग टाइप की आवाज़ सुनाई देगी स्टेथोस्कोप्स के द्वारा। देखिए व्हीजिंग साउंड्स किस तरह का होता है, सुनिए ये साउंड्स। तो फ्रेंड नेक्स्ट हम बात करते हैं, अगर एम्फाइमा अगर पेशेंट्स को है तो वहाँ पर आपको किस तरह की आवाज़ सुनाई देगी। हो सकता है कि आवाज़ नहीं आए ऐसे पेशेंट को, और हो सकता है कि व्हीजिंग टाइप के पेशेंट्स को आवाज़ आए, लेकिन इसके क्लिनिकल फीचर्स आपको रिप्रेजेंट करेंगे कि इस पेशेंट को एम्फाइमा है, ठीक है। सुनते हैं एम्फाइमा, जो व्हीजिंग की आवाज़ जो होती है, साउंड्स होती है, वो नेक्स्ट वीडियो में हमने वैसे सुन ही लिया है। तो अब हम नेक्स्ट बात करते हैं कि न्यूमोथोरेक्स, अगर आपके लंग्स में, आपके फेफड़ों में हवा भर जाती है, तो आपको किस तरह की आवाज़ आएगी लंग्स के अंदर। देखिए, अगर आपके लंग्स में पानी भर जाता है तो किसी तरह की आवाज़ नहीं आएगी, आवाज़ टोटल एब्सेंट रहेगी, किसी तरह की आवाज़ सुनने पे नहीं सुनाई देगी। अगर प्लूरल इफ्यूजन अगर पेशेंट को होता है, तो प्लूरल इफ्यूजन में पेशेंट को आवाज़ आ भी सकती है, लेकिन उसके साथ में प्लूरल फ्रिक्शन रब हुआ। तो प्लूरल फ्रिक्शन रब किस तरह का होता है, सुनते हैं हम नेक्स्ट ऑडियो। तो फ्रेंड्स ये था
लंग्स साउंड्स के बारे में। और आशा करता हूँ ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा। और ये वीडियो अगर आपके लिए हेल्पफुल है तो प्लीज़ अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। अगर आप नर्सिंग है स्टाफ से हैं, नर्सिंग कर रहे हैं या मेडिको हैं, तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिए, क्योंकि ये जानकारी सबके पास होना चाहिए, स्पेशली मेडिको के पास। और अगर आप मेडिकल फील्ड से कोई रिलेशन नहीं रखते हैं, अगर आप घरेलू इस वीडियो को देख रहे हैं, तो भी ये वीडियो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल आपके लिए हो सकता है। और फ्रेंड्स, अगर आप हमारे वीडियो देखना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में एक मैंने लिंक सेंड किया हुआ है, स्टेथोस्कोप्स का उपयोग कैसे करें और किस तरह से आपको लंग्स साउंड्स सुनने हैं। तो ये वीडियोस भी मैंने अपलोड किया हुआ है, नीचे डिस्क्रिप्शन में जाकर के क्लिक कीजिए और देख लीजिए वो हेल्पफुल वीडियो। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। बाय बाय, टेक केयर, थैंक यू फॉर वॉचिंग।